सर्दी जुकाम, खांसी या सिरदर्द ये प्रॉब्लम हर मौसम में हो सकती है। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा अदरक का ऐसा नुस्खा जिससे आप इन समस्याओं को घर पर ही ठीक कर सकते हैं। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं। यह शरीर की गर्मी बढ़ाता है और बलगम निकालने में मदद करता है। सर्दी जुकाम, गले की खराश, खांसी और सिरदर्द में यह बहुत असरदार है। सिरदर्द के लिए अदरक का उपयोग। 1. अदरक का पेस्ट बनाकर माथे पर लगाएं। 2. या अदरक के रस को नींबू के रस के साथ मिलाकर पिएं। खांसी और जुकाम के लिए अदरक का नुस्खा। अदरक की चाय, 1 कप पानी में अदरक डालकर उबालें, उसमें शहद और नींबू डालें। अदरक प्लस शहद, अदरक का रस निकालकर शहद के साथ मिलाएं और दिन में 2 से 3 बार लें। सावधानियां। ज्यादा अदरक खाने से एसिडिटी हो सकती है, इसलिए लिमिट में लें। अगर ब्लड थिनिंग की दवाई ले रहे हैं तो डॉक्टर से सलाह लें। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।